मुझे पता चल गया था कि आज मुझे दिन भर ही अपने खेत में ट्रैक्टर चलाना पड़ेगा, तो इसीलिए लग जाता हूँ मैं अपनी तैयारी करने। नीले घोड़े से ट्राली को छोड़कर उसमें नोले को फांद लेता हूँ और अपनी पानी की डब्बी को लेकर आ जाता हूँ अपने घर पानी भरने। मटके का ठंडा पानी भर इसे मैं अपने नीले घोड़े में रख देता हूँ और नीले घोड़े को लेकर सीधे आ जाता हूँ मैं अपने इस खेत में जिसमें मुझे नोला निकालना है। अब नोले को कर दिया था मैंने खेत में चालू और आज काम दिन भर का है, इसीलिए मैं अपने काम पर फोकस करते हुए लगातार अपने खेत में ट्रैक्टर चलाता हूँ। लेकिन इसी के बीच मुझे कई परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा था, जिसमें बार बार मेरे नोले में चारा भरा रहा था, जिसके कारण नोला चलाने में खेत की मिट्टी इकट्ठी हो रही थी, तो बार बार मुझे इसे अलग अलग तरीके से निकालना पड़ रहा था। लगातार 3 घंटे नोला चलाने के बाद मैं सारे खेत में नोला निकाल देता हूँ। अब मैं और मेरा नीला घोड़ा हम दोनों निकल जाते हैं दूसरे खेत में। बोलो जय श्री राम।